तो फाइनली मैं आ चुका हूँ दिल्ली अपने सपने को पूरा करने के लिए। कल हम कोटा पहुँच चुके थे और आज सुबह कोटा से जनशताब्दी सुपरफास्ट पकड़ी। ट्रेन में सोने की जगह नहीं थी, आंखों में नींद थी, लेकिन सपना आंखों से बड़ा था। रास्ते में पहाड़ देखे और लगा स्ट्रगल का भी अलग ही व्यू होता है। सुबह 1 बजे पहुंच गए मेट्रो स्टेशन, वहां से दिल्ली कैंट और फाइनली पहुंच गए अपने रूम। दिल्ली आकर बस एक ही फीलिंग है, सपना अब नजदीक है। गेमिंग पीसी बिल्ड, बस थोड़ा सा गेमिंग पीसी वाला। आई एम कमिंग। डे 74 डन, लाइफ इज वॉर। लाइक सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।